पत्नी सुनिए जी, उठ जाइए, मैं रोटी बना रही हूँ। पति तो मैं कौन सा तवे पे लेटा हूँ। पढ़ाई छोड़कर खूब खेलो, पबजी नौकरी न मिले तो फिर बेचना सब्जी। अब ये अफवाह कौन फैला रहा? BF का मतलब 12वीं फेल, GF का मतलब 11वीं फेल। इंडिया में लोग इतने बिजी हैं कि सामने स्पीड ब्रेकर आ जाए तो ब्रेक नहीं मारेंगे, बस पिछवाड़ा ऊंचा करके निकल जाते हैं। जो बीवी से करे प्यार, वो बर्तन मांजने से कैसे करे इनकार। गांवों में पीपल के नीचे और शहरों में मेकअप के पीछे चुड़ैलें रहती हैं।